ओहो आदि नया नया गाड़ी है आदि। आदि निकालो क्या क्या गाड़ी है आपके पास। ये देखो नया गाड़ी, अनबॉक्सिंग करो। ये देखो, वाह इतना सुंदर गाड़ी है आदि। हाँ क्या है, कौन सा गाड़ी है आदि? हाँ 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 अच्छा निकालो, ठीक है। ये भी निकालो, ये जो आर्मी गाड़ी। टोटो टोटो है यहाँ, टोटो गाड़ी है, चलाओ। हाँ आप चलाओगे ना साइकिल, आपके लिए साइकिल लाया हूँ मैं, साइकिल लाया हूँ आपके लिए। हाँ इतना बड़ा साइकिल है। हाँ चलाओ ना, साइकिल चला के दिखाओ। हाँ टोटो है, हाँ ये तो बढ़िया टोटो है ना, चलाओ। हाँ यदि इसे चलाना आदि, कौन सा गाड़ी है आदि बताना। ट्रैक्टर गाड़ी, ये आर्मी का गाड़ी है, आर्मी का गाड़ी है। हाँ अच्छा आप निकालो ना, आप निकालो, आप खोलो, आप इसे, आप इस गाड़ी को आप खोलोगे तभी तो। हाँ कौन खोलेगा, मैं खोलूं? ठीक है, अच्छा ठीक है खोल देता हूँ। एक बार लाइक करने बोलो, लाइक करो। हाँ गुड। खोलेगा। आदि कौन सा गाड़ी है आदि? अरे आदि बढ़िया गाड़ी है ना, इससे ये बॉल से हम खेलेंगे, ठीक है, क्रिकेट बॉल से। इतना सारा बॉल है, ये बॉल आदि देख नया गाड़ी, ये भी गाड़ी है देखो, ये लो, बढ़िया गाड़ी है ना। हाँ जेसीबी है, जेसीबी गाड़ी। हाँ हाँ इसे हम लोग क्या भरेंगे, माटी भरेंगे, हाँ रेत भरेंगे। हाँ और अच्छा इसे मिट्टी भर रहे हैं, हाँ ठीक है। हाँ तो आदि समय चलाओ, ट्रैक में बाहर जाओ। हाँ ठीक है, इसे मैं चलाता हूँ, ठीक है बच्चों। ये देखो, तो कौन चलाएगा, आप चलाओगे ना। इसे मैं चलाता हूँ, छोटा बच्चा है, छोटा मैं चलाता हूँ। हाँ इसमें क्या करूँ, मिट्टी भरूँ? ठीक है इसमें मिट्टी भर लेता हूँ मैं, ठीक है। ये गाड़ी आपके लिए, ये गाड़ी आप लो। हाँ हाँ ये साइकिल भी आपका है, ठीक है। आप साइकिल चलाओ, हाँ साइकिल चला के स्कूल जाना, ठीक है। हाँ ये लो, ये जीप भी आपका है। ओह ये क्या है बेटा, ये टोटो रिक्शा है, रिक्शा। ये देखो कितना सुंदर रिक्शा है ना, हम लोग चलाएंगे। कहाँ चलाओगे, चलाओ चलाओ। आदि दौल में अगर चलो, दौल में अगर चलो, मैं चला रहा हूँ। ये देखो चलाओ ना, चलाए तो नहीं। अच्छा आदि ट्रेन चला रहे हो, ट्रेन बना रहे हो। अच्छा क्या करो साइकिल को, अच्छा ठीक है लगाओ, ट्रेन बनाओ। इससे मैं चलाता हूँ, ठीक है। ये देखो बच्चों, आदि साइकिल का खुल गया, देखो बच्चों, लगाओ लगाओ साइकिल में लगाओ, खुल गया। कहाँ है खुला, देखना बेटा। अच्छा यहाँ खुल गया, लगाओ लगाओ, अब लगाओ। हाँ ट्रक ले जाऊँ, आदि ने ट्रक देखा बच्चों, मुझे ये ट्रक ने आदि ने दिया, इतनी आदि ले जाओ आदि घर में। मिट्टी भरूं? मिट्टी तो नहीं है यहाँ, मिट्टी नहीं है। ये आदि चक्का खुल गया इसका, ये देखो खुल गया गाड़ी के। कहाँ का चक्का था, खोलो खोलो जल्दी लगाओ, कहाँ का गाड़ी चक्का है, लगाओ। हाँ ठीक है ठीक है। कितना आदि ये सब गाड़ी कितना बेचोगे आप बताओ। हाँ
हाँ ठीक है। साइकिल कितना में खरीदा है? साइकिल कितना में खरीदा है आदि? साइकिल कितना में खरीदा है बताओ?